और गाइस आज का लोग बड़ा मज़ेदार होने वाला, पूछो ही जाए इतना मज़ेदार। और ये हेयर ड्रायर है, हम अपनी मामा से हेयर ड्रायर कराते हैं। ऐसे करना ड्राइव सही ऑन तो करो कुछ और। गाइस हम इसका सूट हेलो गाइस आपका चैनल लोग। आज हम अपने बाल ड्राई करेंगे। ये गिरे हो अपने बाल ड्राई करो और रास्ता है मैं ऑन कर दिया। गाइस एक मिनट मैं एक चीज भी खाई ना हम अपनी शूटिंग बहुत दे हमने तीन चीजें किया कि ये हमको कुछ और चीज ढूंढते जो कि ये बहुत हल्की चीज है। Oh my God! बस तो इसको देखते हैं, इसको बाकी ये भी नहीं हो रही इसका तो नहीं है। ये से बड़ी गाड़ी है दुआ करना यही तो यही हो जाए। हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा चल। हेलीकॉप्टर भी है मेरे पास, उसको भी करेंगे। पहले हम हेलीकॉप्टर को ट्राई करते हैं। ना गाइस अभी हम इसको पहले ऑन करेंगे। गाइस ये बुद्धू है। दिमाग खराब है। ये खराब हो चुके कितने सारे हम खत्म हो गए। कभी मैं तो ये एक घर थी और ये भी एक चीज है गाइस, तो हम पहले इसको करके देखते हैं। ये तो इसने तो सही किया। Oh my God! तो हमारी पहली गाड़ी वो विनर है और ये दूसरी गाड़ी। इसको भी हम दूसरी गाड़ी। अगर आपको लगता है गाड़ी होगी तो चाहे करके फॉलो करें, अगर ना हुई तो
मैं ये भी तो बहुत ज्यादा गाइस तो इसकी बोले कौन सा गाइस मोए मोए गाइस मोए मोए अब यहाँ गाइस अब ये देखना गाइस अब इनको टाइम जा रहा है उसके ऊपर हम पौधे देखकर हमने पहले की वीडियो में एक्सपेरिमेंट किया था तो यहाँ पे आग लग गई थी जैसा एक्सपेरिमेंट करने वाले और हमने इसके पहले भी एक्सपेरिमेंट किया थोड़ी ये देखिए इसको आग लगी है और चले गए इसको हम उड़ाते हैं